Today, I will explain you miscellaneous questions on integration, including definite integral. See, integrate 1 upon x square under bracket x raised to 4 plus 1 whole raised to 3 by 4. Integrate this with respect to x. Let I is equal to this. Now, to change in integrable form, we can write here is equal to integration 1 upon x square. This 1 can be replaced by x raised to 4 upon x raised to 4 to take common out x raised to 4. Here I have written x raised to 4 common out under bracket. This is 1 plus 1 upon x raised to 4 raised to 3 by 4. This raised to 3 by 4 is also applicable for x raised to 4. That's why x raised to 4 into 3 by 4. 4 divided by 4 is 1. Now this is x cube. Here x cube under bracket this. This is equal to integrate 1 upon x raised to 5 under bracket 1 plus 1 upon x raised to 4 whole raised to 3 by 4. To change in integrable form to this, we have to put 1 plus 1 upon x raised to 4 is equal to t. This bracket as t. Differentiation of 1 is 0. Differentiation of 1 upon x raised to 4, we have to write at d dx of x raised to minus 4. Then its differentiation will be minus 4 upon x raised to 5. Dx is equal to dt. Dx upon x raised to 5 is equal to minus dt upon 4. Now this expression will be written with respect to t. Substitute values. By substituting, we are getting here I is equal to minus 1 upon 4 integration dt upon t raised to 3 upon 4. That is integration t raised to minus 3 upon 4. Using formula, integration x raised to n is equal to x raised to n plus 1 upon n plus 1. That is minus 3 plus 1 is equal to 1 upon 4. Hence we are getting here 4 upon 1 into t raised to 1 upon 4 plus constant of integration. This is 4 divided by 4 is 1 is equal to minus under bracket substitute value of t 1 plus 1 upon x raised to 4 raised to 1 upon 4 plus c. Means this is our required integration. Now see, integrate e raised to 5 log x minus e raised to 4 log x upon e raised to 3 log x minus e raised to 2 log x. Let I is equal to this. Here log m raised to n, you know formula, log m raised to n is equal to n log m. This can be written as 5 log x can be written as log x raised to 5. Using formula, log m raised to n is equal to n log m. That is n log m is equal to log m raised to n. Similarly, rest of the terms can be written in the same way. We know that e raised to log x to the power 5, that is here log, it is containing base e, is equal to x raised to 5. Similarly, rest of the terms can be also written as this will be x raised to 4. Here is x cube, this will be written as x square. Here we have replaced values. Now x square is common out in numerator, under bracket x cube minus x square, denominator is as it is. See, this is numerator and denominator having same factor, that is equal to 1. Here is integration x square. Its integration is
एक्स क्यूब अपान थ्री यूजिंग फार्मूला इंटीग्रेशन एक्स डेस टू एन प्लस कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन मीन्स दिस इज आवर रिक्वायर्ड इंटीग्रेशन। सी नेक्स्ट प्रॉब्लम इंटीग्रेट एफ डेस एक्स प्लस बी इंटू फंक्शन एक्स प्लस बी होल डेस टू एन। We know that differentiation of function x is known as f dash x. Consider this is equal to I. Let I is equal to this. Put here function ax plus b is equal to t. Its differentiation is a f dash ax plus b dx is equal to dt. F dash ax plus b dx is equal to dt upon a. See here, this part is dt upon a and this is considered as here f dash ax plus b dx is equal to dt upon a, but function ax plus b is t, that is function ax plus b, this is t, means this will be t raised to n. Substitute value here, I is equal to 1 upon a, integration t raised to n, you know formula integration t raised to n is t raised to n plus 1 upon n plus 1. Substitute value of t, this is value of t, now this is our required integration. Integrate sine inverse root x minus cos inverse root x upon sin inverse root x plus cos inverse root x with respect to x, and x belongs 0 to 1. Let this is I is equal to, now we know formula sin inverse x plus cos inverse x is equal to pi by 2. Similarly, we can say that sin inverse root x plus cos inverse root x also is equal to pi by 2. See, this is, here it is replaced by pi by 2. This is 2 upon pi integration sin inverse root x minus cos inverse root x. This is numerator part. Sin inverse root x minus cos inverse root x can be written as pi by 2 minus sin inverse root x. How it can be replaced? By using this formula, cos inverse x is equal to pi by 2 minus sin inverse x, pi by 2 minus sin inverse root x. After solving this, we are getting this step here. This is multiplying by minus sign, we are getting minus and this will be plus. See, this is 2 upon pi integrate sin inverse root x plus sin inverse root x is 2 sin inverse root x minus pi by 2. Separating the terms, this is 4 upon pi integration sin inverse root x minus 2 upon pi into pi by 2 is 1, that is integration dx. Here we will consider this part as I1, and this is same as it is, its integration is x plus c1 is constant of integration. Now I1 is equal to integration sin inverse root x. Put here sin inverse root x is equal to t. Sin inverse root x is considered as t. Then root x is equal to sin t. Squaring both sides, we can write here x is equal to sin square t. Its differentiation dx is equal to 2 sin t cos t dt. Substitute value, this is I1 is equal to value of dx is this one, that is 2 sin t cos t dt. Sin inverse root x is t.
सब्स्टिट्यूट किया टी, वी नो दैट टू साइन टी कॉस टी इज साइन टू टी, नाउ दिस इज प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन, वी कैन यूज टी एज फर्स्ट फंक्शन एंड साइन टू टी एज सेकेंड फंक्शन. फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फंक्शन माइनस होल इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फंक्शन. फॉर इंटीग्रेशन ऑफ दिस यू नो दैट यू हैव टू यूज सब्स्टिट्यूशन मेथड, टू इट इज कंसिडर्ड एज यू. आफ्टर इंटीग्रेशन वी नो दैट इट्स इंटीग्रेशन विल बी माइनस कॉस टू टी अपॉन टू माइनस इट्स डिफरेंशिएशन इज वन बट इट्स इंटीग्रेशन इज माइनस कॉस टू टी अपॉन टू. दिस इज इक्वल टू माइनस टी कॉस टू टी अपॉन टू प्लस वन अपॉन टू इंटीग्रेशन कॉस टू टी. अगेन यूज सब्स्टिट्यूशन मेथड हियर, इट्स इंटीग्रेशन विल बी वन अपॉन टू साइन टू टी प्लस कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन. नाउ दिस इज इक्वल टू माइनस टी कॉस टू टी अपॉन टू प्लस वन अपॉन टू, टू डिवाइडेड बाई टू इज वन, दैट इज साइन टी कॉस टी प्लस सी टू. सब्स्टिट्यूट वैल्यू ऑफ टी, नाउ दिस विल बी हियर यू नो दैट ऑलरेडी वी हैव सब्स्टिट्यूट साइन स्क्वायर टी इज इक्वल टू एक्स, वन माइनस टू साइन स्क्वायर टी माइनस वन, एडिंग हियर माइनस वन प्लस वन, दिस कैन बी इक्वल टू वन माइनस टू एक्स. साइन स्क्वायर टी इज एक्स, साइन स्क्वायर टी मीन्स एक्स, दैट इज वन माइनस टू एक्स. एंड कॉस टू टी इज इक्वल टू वन माइनस टू एक्स, वन माइनस टू साइन स्क्वायर टी इज कॉस स्क्वायर टी. हियर दिस इज रिटन कॉस टू टी बट इट इज कॉस स्क्वायर टी. कॉस स्क्वायर टी इज इक्वल टू वन माइनस टू एक्स एंड साइन टी इज इक्वल टू रूट एक्स. ऑन बेसिस ऑफ दिस हियर साइन स्क्वायर टी इज इक्वल टू एक्स बट साइन टी इज इक्वल टू रूट एक्स. सब्स्टिट्यूट वैल्यू दैट इज माइनस टी कॉस टू टी अपॉन टू कैन बी रिटेन एज माइनस टी मीन्स साइन इनवर्स रूट एक्स कॉस टू टी दैट इज हियर इज वन माइनस टू एक्स, वन माइनस टू एक्स. दिस इज कॉस टू टी इज इक्वल टू वन माइनस टू साइन स्क्वायर टी. यू नो दैट कॉस टू थीटा इज इक्वल टू वन माइनस टू साइन स्क्वायर थीटा मीन्स वन माइनस टू साइन स्क्वायर टी कैन बी रिटेन एज कॉस टू टी इज इक्वल टू वन माइनस टू एक्स. कॉस टू टी इज रिप्लेस बाय वन माइनस टू एक्स. वन अपॉन टू साइन टी मीन्स रूट एक्स, कॉस टी दैट इज रूट वन माइनस एक्स प्लस सी टू कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन. इन प्लेस ऑफ कॉस टी यू नो दैट कॉस टी इज इक्वल टू रूट वन माइनस साइन स्क्वायर टी इज इक्वल टू रूट वन माइनस एक्स. सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यू ऑफ आई वन इन इक्वेशन नंबर वन वी आर गेटिंग दिस रिलेशन फोर अपॉन फाइव अंडर ब्रैकेट वन माइनस टू एक्स साइन इनवर्स रूट एक्स अपॉन टू प्लस वन अपॉन टू रूट एक्स रूट वन माइनस एक्स माइनस एक्स प्लस सी वन प्लस फोर अपॉन फाइव सी टू. सी दीज आर टू कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन. दिस कैन बी रिप्लेस बाय सी इज इक्वल टू सी वन प्लस फोर अपॉन फाइव सी टू मीन्स दिस इज अवर रिक्वायर्ड आंसर. मीन्स दिस इज अवर आंसर. नाउ इंटीग्रेट रूट एक्स स्क्वायर प्लस वन लॉग एक्स स्क्वायर प्लस वन माइनस टू लॉग एक्स अपॉन एक्स रेज़ टू फोर विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. कंसिडर दिस इज आई इज इक्वल टू हियर इंटीग्रेट रूट एक्स स्क्वायर प्लस वन लॉग एक्स स्क्वायर प्लस वन टू लॉग एक्स कैन बी रिटेन एज लॉग एक्स स्क्वायर यूजिंग फॉर्मूला लॉग एम रेज़ टू एन इज इक्वल टू एन लॉग एम. रूट एक्स स्क्वायर प्लस वन लॉग
लॉग एम माइनस लॉग एन इज इक्वल टू लॉग एम अपॉन एन अपॉन एक्स एस टू फोर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर. सी हियर दिस इज एक्स एस टू फोर कैन बी रिटन हियर एक्स क्यूब वन एक्स इन न्यूमरेटर पार्ट देन विद इन रूट साइन रूट एक्स स्क्वायर मीन दिस इज ओनली एक्स दैट इज एक्स मल्टीप्लाइड बाई एक्स क्यूब इज एक्स एस टू फोर. वी हैव सेलेक्टेड वन एक्स दिस कैन बी रिटन एज एक्स इन टू एक्स क्यूब वन एक्स इज यूज इन न्यूमरेटर सो दैट वी कैन ब्रिंग दिस टू एक्सप्रेशन इन सेम वे. हियर दिस इज लॉग दिस कैन बी रिटन एज हियर वन प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर ऑल्सो दिस इज ईच टर्म डिवाइडेड बाई एक्स स्क्वेयर दैट इज वन प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर अपॉन एक्स क्यूब. पुट वन प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर एज टी दिस इज कंसिडर्ड एट टी डिफ्रेंशिएशन ऑफ वन इज जीरो बट डिफ्रेंशिएशन ऑफ दिस इज एक्स एस टू माइनस टू दैट इज माइनस टू अपॉन एक्स क्यूब डी एक्स इज इक्वल टू डी टी डी एक्स अपॉन एक्स क्यूब इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन टू डी टी. हैंस सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज हियर दिस साइड वी आर गेटिंग माइनस वन अपॉन टू अंडर रूट टी इंटू लॉग टी. नाउ वी हैव टू यूज इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स दैट इज प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन. लॉग टी इज कंसिडर्ड एज फर्स्ट फंक्शन एंड टी रेस टू वन बाई टू एज सेकेंड फंक्शन. माइनस वन अपॉन टू फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फंक्शन माइनस होल इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फंक्शन. दिस इज लॉग टी वी नो दैट इट्स इंटीग्रेशन इज टी रेस टू वन अपॉन टू प्लस वन डिवाइडेड बाई वन अपॉन टू प्लस वन दैट इज डिनोमिनेटर थ्री बाई टू मीन्स इट कैन बी रिटेन एज टू बाई थ्री एंड दिस इज टी रेस टू थ्री बाई टू माइनस इंटीग्रेशन डी डी टी ऑफ लॉग टी इज वन अपॉन टी इट्स इंटीग्रेशन इज अगेन टू अपॉन थ्री टी रेस टू थ्री बाई टू. नाउ माइनस टू अपॉन थ्री दिस इज कॉन्स्टेंट एंड दिस इज टी रेस टू थ्री बाई टू माइनस वन दैट इज इंटीग्रेशन टी रेस टू वन बाय टू. सी वंस अगेन इंटीग्रेट टी रेस टू वन बाई टू दिस विल बी टू बाई थ्री टी रेस टू थ्री बाई टू. नाउ दिस इज टू डिवाइडेड बाई टू इज वन दैट इज माइनस वन अपॉन थ्री टी रेस टू थ्री बाई टू लॉग टी माइनस टू अपॉन थ्री टी रेस टू थ्री बाई टू प्लस कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन माइनस वन अपॉन थ्री मल्टीप्लाइड बाय टी रेस टू थ्री बाई टू दिस इज टी रेस टू थ्री बाई टू टी रेस टू थ्री बाई टू इज कॉमन आउट हियर अंडर ब्रैकेट दिस विल बी लॉग टी माइनस टू अपॉन थ्री माइनस वन अपॉन थ्री सब्स्टिट्यूट वैल्यू ऑफ टी दैट इज वन प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर हियर आल्सो सब्स्टिट्यूट वैल्यू ऑफ टी मीन्स दिस इज आवर रिक्वायर्ड इंटीग्रेशन. इंटीग्रेट पाई बाय सिक्स टू पाई बाय थ्री साइन एक्स प्लस कॉस एक्स अपॉन रूट साइन टू एक्स लेट आई इज इक्वल टू दिस हियर न्यूमरेटर इज एज इट इज डिनोमिनेटर कैन बी रिटेन एज रूट वन प्लस साइन टू एक्स माइनस वन हियर इज प्लस वन माइनस वन इज जीरो वी आर डूइंग प्लस वन माइनस वन टू चेंज इन इंटीग्रेबल फॉर्म. डिनोमिनेटर कैन बी रिटेन एज रूट वन माइनस अंडर ब्रैकेट वन माइनस साइन टू एक्स माइनस इज कॉमन आउट फ्रॉम दिस टू टर्म्स दिस वन माइनस अंडर ब्रैकेट दिस वन कैन बी रिप्लेस बाय साइन स्क्वायर एक्स प्लस कॉस स्क्वायर एक्स एंड साइन टू एक्स मीन्स टू साइन एक्स कॉस एक्स
ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी इज इक्वल टू ए माइनस बी होल स्क्वायर। पुट साइन एक्स माइनस कॉस एक्स इज इक्वल टू टी, देन डिफ्रेंशिएशन ऑफ साइन एक्स इज कॉस एक्स, डिफ्रेंशिएशन ऑफ कॉस एक्स इज माइनस साइन एक्स, देन माइनस इंटू माइनस वुड बी प्लस साइन एक्स, डी एक्स इज इक्वल टू डी टी। इन लास्ट स्टेप वी आर डूइंग इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, नाउ वी वॉन्ट टू चेंज इंटीग्रेबल फॉर्म दैट विल कन्वर्ट इन फॉर्म ऑफ द टी, दैट्स वाई इट्स लिमिट विल बी ऑल्सो चेंज्ड। फर्स्ट इन द क्वेश्चन वी आर डूइंग इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, द लिमिट्स आर गिवेन विथ रिस्पेक्ट टू टी विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, नाउ वी वॉन्ट टू चेंज द इंटीग्रल इन फॉर्म ऑफ द टी, मीन्स वी हैव टू इंटीग्रेट विथ रिस्पेक्ट टू टी, दैट्स वाई लिमिट विल बी चेंज फॉर द टी। लोअर लिमिट इज एक्स इज इक्वल टू पाई बाय सिक्स, सब्स्टिट्यूट हियर एक्स इज इक्वल टू पाई बाय सिक्स, साइन पाई बाय सिक्स माइनस कॉस पाई बाय सिक्स, दिस इज पाई बाय सिक्स मीन 30 डिग्री। टी इज इक्वल टू वन अपॉन टू, साइन 30 इज वन अपॉन टू, कॉस 30 इज रूट थ्री बाई टू, मीन्स इज इक्वल टू वन माइनस रूट थ्री बाय टू। सिमिलरली अपर लिमिट इज पाई बाय थ्री, एक्स इज इक्वल टू पाई बाय थ्री, सब्स्टिट्यूट एक्स इज इक्वल टू पाई बाय थ्री हियर, साइन पाई बाय थ्री माइनस कॉस पाई बाय थ्री, दैट इज साइन 60 डिग्री माइनस कॉस 60, दिस इज वैल्यू ऑफ साइन 60 एंड दिस इज वैल्यू ऑफ कॉस 60 इज इक्वल टू रूट थ्री माइनस वन बाय टू। सब्स्टिट्यूट लिमिट आई इज इक्वल टू लोअर लिमिट इज वन माइनस रूट थ्री बाय टू, अपर लिमिट इज रूट थ्री माइनस वन बाय टू, डी टी अपॉन रूट वन माइनस टी स्क्वायर। वी नो दैट इट्स इंटीग्रेशन इज साइन इनवर्स टी, दिस इज लोअर लिमिट दिस इज अपर लिमिट। नाउ सब्स्टिट्यूट अपर लिमिट फर्स्ट देन लोअर लिमिट हियर दिस साइड इन प्लेस ऑफ टी, साइन इनवर्स अपर लिमिट माइनस साइन इनवर्स दिस इज लोअर लिमिट, साइन इनवर्स रूट थ्री माइनस वन बाय टू, हियर इज साइन इनवर्स वन माइनस रूट थ्री बाय टू इज रिटेन एज रूट थ्री माइनस वन बाय टू, दैट्स वाई इट इज प्लस, माइनस कॉमन आउट हियर साइन इनवर्स माइनस थीटा इज इक्वल टू साइन इनवर्स माइनस साइन इनवर्स थीटा, देयरफॉर दिस इज प्लस। सी दिस इज साइन इनवर्स प्लस दिस इज ऑल्सो साइन इनवर्स सेम नंबर, मीन्स वी कैन राइट हियर दिस इज इक्वल टू टू साइन इनवर्स दिस, दिस इज अवर रिक्वायर्ड इंटीग्रेशन। नाउ इंटीग्रेट 0 टू पाई बाय 2 साइन 2x टेन इनवर्स साइन x, लेट दिस इज आई इज इक्वल टू, वी नो दैट साइन 2x इज इक्वल टू 2 साइन x cos x, दिस इज टेन इनवर्स साइन x, हियर दिस इज कॉन्स्टेंट इज टू कॉन्स्टेंट टू, 0 टू पाई बाय 2 रिमेनिंग नंबर्स आर सेम। पुट साइन एक्स इज इक्वल टू टी, दिस साइन एक्स इज इक्वल टू टी, दैट इज कॉस एक्स डी एक्स इज इक्वल टू डी टी, कॉस एक्स डी एक्स इज रिप्लेस बाय डी टी हियर डी टी, साइन एक्स इज इक्वल टू टी इन प्लेस ऑफ साइन एक्स वी हैव रिटन टी, टेन इनवर्स साइन एक्स, टेन इनवर्स साइन एक्स मीन्स टी। See here, we are integrating with respect to x. Now we want to integrate with respect to t. Therefore, the limits will be changed. To change the limit, put here, here is lower limit, x is equal to 0. Then, sin 0, lower limit is 0, sin 0 is 0, that is 0 is equal to t, means t is equal to 0. अपर लिमिट इज पाई बाय टू दैट इज साइन पाई बाय टू दैट इज साइन 90 डिग्री,
साइन 90 डिग्री मीन्स टी इज इक्वल टू 1। द लिमिट्स आर चेंज फ्रॉम 0 to π/2 एज 0 to 1। नाउ यूज इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स फॉर दिस। दिस इज फर्स्ट फंक्शन एंड टी इज सेकेंड फंक्शन। फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फंक्शन माइनस होल इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फंक्शन। लिमिट्स आर 0 to 1। दिस इज इक्वल टू 2 अंडर ब्रैकेट टेन इनवर्स टी इंटीग्रेशन टी टी स्क्वायर बाय 2 माइनस इंटीग्रेशन डी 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 टी ऑफ टेन इनवर्स टी 1/1 + t² इंटीग्रेशन टी टी स्क्वायर बाय 2। नाउ दिस इज टी स्क्वायर बाय 2 टेन इनवर्स टी माइनस 1/2 कॉन्स्टेंट इंटीग्रेशन टी स्क्वायर 1/1 + t². इन न्यूमरेटर पार्ट यू कैन सी हियर दिस इज टी पावर 2, दिस इज ऑल्सो टी पावर 2, डिग्री इज सेम, दैट्स वाई वी कैन कन्वर्ट इन दिस फॉर्म 1 + t² - 1 एडिंग 1 एंड सब्ट्रैक्टिंग 1। वी आर डूइंग टू ब्रिंग द डिनोमिनेटर इन हायर ऑर्डर देन द न्यूमरेटर। नाउ दिस इज 1 + t² / 1 + t² प्लस -1/this, बट दिस इज ऑल्सो -1, दैट इज दिस इज कन्वर्टेड एज प्लस, -(-) इज प्लस, इंटीग्रेशन 1/1 + t², लिमिट्स आर एप्लीकेबल हियर। नाउ दिस इज इक्वल टू 1 हियर एंड दिस इज इंटीग्रेशन दिस। इंटीग्रेशन 1 दैट इज टी माइनस इट्स इंटीग्रेशन इज टेन इनवर्स टी, दिस इज फॉर्मूला हियर। लिमिट्स आर 0 to 1। अप्लाई द अपर लिमिट, अपर लिमिट इज 1 मीन्स टी इज रिप्लेस बाय 1 हियर, दैट इज 1² = 1 टेन इनवर्स 1 माइनस दिस इज 1 प्लस टेन इनवर्स 1। लोअर लिमिट इज 0, टी इज रिप्लेस बाय 0, यू कैन सी ऑल द टर्म्स विल बी 0, here is 0, tan inverse 0 is 0, this side. By solving this, we know that tan inverse 1 is π/4, -1 + π/4, that is equal to π/2 - 1, means this is our required integration. Prove that integration -1 to 1 x = 17 cos = 4x dx is equal to 0. We have to prove this. Consider left hand side is I is equal to this. Here we will consider function x is equal to x = 17 cos = 4x. This is function x, complete function x. Find out what is function minus x is equal to -x = 17. cos = 4 - x. This is -x = 17 means -x = 17. Minus is written 17 times, so this is minus sign. But we know that cos - θ is equal to cos θ, means this will be cos = 4x. Now this is equal to minus function x. Function minus x is equal to minus function x, means we can say that function x is an odd function. We know that under the condition, that is for odd function this is equal to 0. What is equal to 0? For integration -a to a, function x is equal to 0 if function x is an odd function, hence proved.